Okay, let's start. Yes, students, listen to me. Page number 6.4, everyone will open. Page number 6.4. Though we have discussed the difference between ledger and journal, now he is talking about interrelationship or interdependence of journal and ledger. Like, unless and until we will not be preparing journal, how can we proceed to prepare ledger? So such type of few points he's mentioning under this topic. He made a topic, interrelationship between journal and ledger. First, sequence. You tell sequence wise what is being prepared at the first instance. Journal is a predecessor, or uske baad uska successor kaun hai? Ledger hai. Let me read the line, whatever he is writing in your book. The sequence followed in journal is chronological. Usne dono ke sequence bataye. जर्नल में सीक्वेंस क्या रहता है? डेट वाइज ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करते हैं, दैट इज द ऑर्डर ऑफ अकरेंस, फर्स्ट नेक्स्ट एंड सो ऑन. रिकॉर्डिंग इन लेजर इज द नेक्स्ट स्टेप इन अकाउंटिंग. पहले जर्नल हो जाता है और जर्नल के बाद अगला स्टेप क्या रहता है? लेजर रहता है. ठीक है, तो दोनों का सीक्वेंस भी बता दिया, जर्नल में क्या करते हैं वो भी बता दिया. एंड फ्रॉम द डे आई स्टार्टेड दिस चैप्टर आई एम टेलिंग यू एंड वी स्टार्टेड द जर्नल इवन दैट टाइम आई ऑल्सो आई टोल्ड यू दैट एवरी टाइम वी पास एंट्री विद डेट. So which transaction is occurring earlier that I record first, which is occurring later that I record at the next number. ठीक है, 21 जुलाई की एंट्री पहले होगी, 27 जुलाई की बाद में होगी. So like that way we always follow the sequence order. In journal order का मतलब भी systematic ही होता है. Like you all are sitting in order. My classroom is in order. When I entered my home, the drawing room of my home was in order. But my kids room was not in order because everything was scattered here and there. What do you mean by the word order here? Itni sari maine example di. What do you mean by order here? Yes, organized. Theek hai, principal gave order to the peon to bring the notebooks of this class. What is the meaning of order here? Command. Good. ठीक है, तो ऑर्डर के डबल मीनिंग है. इन सब के बारे में हम प्लस टू की बेसिक स्टडीज में भी पढ़ेंगे, पर फिलहाल ऑर्डर का मतलब यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड वे है. देखते हैं उसने क्या लिखा. इन जर्नल वी फॉलो ऑर्डर ऑफ अकरेंस, वेयर एज इन लेजर इट इज एनालिटिकल ऑर्डर. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एनालिटिकल ऑर्डर? एनालिटिकल ऑर्डर मींस वी जस्ट मेक एन एनालिसिस. जो एंट्री उस ग्रुप की है वो उसी ग्रुप में डालेंगे. लाइक आई विल सर्च कि अगर मैं रेंट अकाउंट बना रही हूँ तो रेंट की कितनी एंट्रीज है. अगर 5th अप्रैल को रेंट की कोई एंट्री नहीं है तो आई विल नॉट पुट दैट एंट्री इन माई रेंट अकाउंट. अगर 10th अप्रैल को रेंट की एंट्री है तो आई विल पुट दैट एंट्री टू रेंट अकाउंट. अगर 12th अप्रैल को भी रेंट की एंट्री है तो आई विल पुट दैट एंट्री इनटू द रेंट अकाउंट. यू आर गेटिंग मी? इट मींस कि आई नीड टू स्टडी, आई नीड टू एनालाइज, एंड व्हिच ऑर्डर आई विल बी फॉलोइंग हियर? एनालिटिकल ऑर्डर. आंखें बंद करके इरेशनली आई विल नॉट बी पुटिंग एवरी एंट्री इन अ सिंगल अकाउंट. कैश से रिलेटेड एंट्री कैश में जाएंगी, बैंक से रिलेटेड एंट्री बैंक अकाउंट में जाएंगी, फर्नीचर से रिलेटेड एंट्री फर्नीचर अकाउंट में जाएंगी. एवरी टाइम यू नीड टू एनालाइज. When we were preparing journal, so we were following which order? Chronological order or order of occurrence. जैसे उसने लिखा, मेरे वाली example ही थी. All transaction related to A is in AS account only. आप ना लिखो ये example. All entries are related to purchases account will go to purchases account only. All entries are related to sales return will go to sales return only. Any example you can write. It means that there is a systematized order. Yes. हाँ, sales return. मैंने बोला for each and every account which you use in your journal. Every time we prepare account, but hereby he is right. Sales return का account नहीं बनता. Sales return हमारे एक important aspect है. एक chapter हम लोग करेंगे जहाँ पे हम इसकी subsidiary book बनाते हैं. Sales return का अलग से एक register बनता है. Account हम skip कर देते हैं. Similarly cash account भी हम skip कर देते हैं most of the cases में, क्योंकि cash book अलग से बनती है. So 5 types of books we will be maintaining which are very very important in our business. That separate books means separate register we will be maintaining, और बाकी सबके हम ledger account बनाते हैं. ठीक है, धीरे धीरे we will be proceeding to the next chapters. You will come to know a lot about accounts, right? आगे चलते हैं. Source. Subsidy book का ledger बनता. हाँ, cash का भी बनेगा. But मैंने बोला कि practically अगर देखें, जब once cash book has been maintained, why to prepare cash account? प्रैक्टिकली देखें, प्रैक्टिकली मीन्स इन रियल लाइफ और लाइव एग्जांपल अगर हम लोग देखें, जब कैशबुक में सब कुछ एंटर कर दिया देन व्हाई टू प्रिपेयर कैश अकाउंट. हाँ, ये कह देंगे कैशबुक से जो बैलेंस मिला वो कैशबुक का नहीं है, कैश अकाउंट का बैलेंस. वी विल बी कॉलिंग इट और वी विल बी राइटिंग बाय ट्रांसफर्ड टू कैश अकाउंट. बैलेंसिंग फिगर ना लिखो, कैश अकाउंट में ट्रांसफर कर दो. तो जो वहां से बैलेंस आया वही कैश अकाउंट में गया, वही तो सेम हुआ. ठीक है ना? सो लाइक दैट वे वी विल बी प्रोसीडिंग. थ्रेटिकली वो कहता है कि हाँ,
बुक्स के बाद लेजर अकाउंट बनाने चाहिए और बनते भी हैं, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल नहीं होता. व्हाई टू डू द डुप्लीकेट एफर्ट? वंस वी प्रिपेयर्ड कैश बुक, व्हाई टू प्रिपेयर कैश अकाउंट अगेन, राइट? और यू नो कैश बुक इज सॉल्विंग माई डुअल पर्पस. कैश बुक एक ऐसी बुक है जिसमें कैश से रिलेटेड एंट्रीज भी आएंगी, चेक से रिलेटेड एंट्रीज भी आएंगी. तो कहीं पे मेरे को दो सेपरेट अकाउंट बनाने पड़ने थे, कैश अकाउंट अलग और बैंक अकाउंट अलग, क्योंकि चेक से रिलेटेड बैंक अकाउंट होता है ना. बट माई कैश बुक, व्हेन यू विल बी डूइंग द नेक्स्ट चैप्टर, यू विल फाइंड बोथ द कॉलम्स, दैट इज कैश कॉलम एंड बैंक कॉलम, वी विल बी प्रिपेयरिंग सेपरेटली. सो ड्यूअल पर्पस इज बीइंग सॉल्व्ड बाय द कैश बुक, देन व्हाई टू प्रिपेयर टू सेपरेट लेजर अकाउंट, राइट? वी सेव आवर टाइम. सोर्स जर्नल की एंट्रीज करते हुए क्या देखते थे कि आपके मन में कुछ आता था या रात को कोई सपना आता था, सुबह उठ के आप एंट्री पास कर लेते थे? नहीं, वी वर रेफरिंग आवर सोर्स डॉक्यूमेंट. सोर्स डॉक्यूमेंट लाइक आई एम गेटिंग अ कैश मेमो, कैश मेमो ऑफ मशीनरी परचेज, 5 लाख का मेरे पास बिल आया, उस बिल को देख के मैं एंट्री पास करती थी ना. मैंने अपने लैंडलॉर्ड को रेंट दिया, उसने मेरे को रसीद दे दी, रसीद, रसीद वॉज ऑल्सो माई सोर्स डॉक्यूमेंट. इट मीन की सोर्स डॉक्यूमेंट वर द बेस टू रिकॉर्ड द जर्नल एंट्रीज. इज इट फाइन विद एवरीवन? ठीक बोली मैंने लाइन? जर्नल एंट्रीज को पास करते हुए हम किसकी हेल्प लेते थे? सोर्स डॉक्यूमेंट्स की. देखो यही लिखा ना, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मतलब सोर्स डॉक्यूमेंट, नोन एज वाउचर्स भी हो सकते हैं आप जो अपने लिए बनाते हैं. बट पोस्टिंग इन लेजर डज नॉट रिक्वायर एनी फ्रेश एविडेंस. तो लेजर में पोस्टिंग कैसे होती है? ऑन द बेसिस ऑफ, यस. तो कहता है एक बार सबूत लेके जर्नल एंट्रीज कर ली है, वी अस्यूम कि जर्नल एंट्रीज 100% करेक्ट होंगी. जर्नल एंट्रीज को बेस बना के हम आगे लेजर बना लेते हैं. लेजर बनाते हुए हमें कोई अलग से एविडेंस नहीं चाहिए. सो फॉर विच वी रिक्वायर सोर्स जर्नल. डू वी रिक्वायर एनी टाइप ऑफ एविडेंस फॉर पोस्टिंग इन द लेजर? नो. सो सच क्वेश्चन कैन बी फ्रेम्ड इन एनी अदर फॉर्म एंड यू विल बी एबल टू आंसर, क्योंकि आपको सोर्स का पता चल गया, राइट? आगे चलते हैं. इंटरडिपेंडेंस. जर्नल रिकॉर्ड्स फॉलो द जर्नल, सॉरी लेजर रिकॉर्ड्स फॉलो द जर्नल रिकॉर्ड्स. रिकॉर्ड्स वर्ड हटा दो, लेजर फॉलोज द जर्नल. डू यू एग्री? ठीक है, लेजर किसको फॉलो करता है? जर्नल को. इज वाइस वर्सा इज देयर? नो. क्या पहले लेजर बनेगा और बाद में कभी जर्नल बनेगा? नो. सो सच टाइप ऑफ रिलेशन शुड ऑल्सो बी क्लियर टू यू. ऑब्जेक्ट, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ऑब्जेक्ट हियर? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ हेडिंग हियर? मधु बताओ आप, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ हेडिंग हियर? ऑब्जेक्ट. Object means objective. Why do we prepare journal? Why do we prepare ledger? उसका पढ़ने से पहले आप बताओ, why do we prepare journal? To record the transaction. Because human memory is very sharp, very short. सारी चीजें हजारों लाखों की तादाद में जो entries है वो मेरे mind में नहीं रह सकती, इसलिए मैं उसे लिख के record करती हूँ. Why do we prepare ledger? To classify the similar nature items at one place. Grouping of the items, grouping of the transactions. क्या मैं page register के turn करती रहूंगी कोई particular item को ढूंढने के लिए? नहीं. जब मैंने बोल दिया page number 5 to 10 is for rent, page number 11 to 13 is for salary, so I will be opening that page only, ना? आपने कई बार diaries देखी है ना, personal diaries होती हैं तो alphabets लगे होते हैं sticker से, ठीक है? अगर ऐसे लगा है तो I will be opening that page. और एस वाले बंदों का वहां पे नाम होगा, उनके कॉन्टेक्ट नंबर होंगे जो पर्सनल डायरीज होती हैं या टेलीफोन डायरीज होती हैं या डायरेक्टरीज कई बार होती हैं. सो वो दे गिव अस अ रेफरेंस या इंडेक्स में लिखा होता उन्हें. तो क्या अगर मेरे को 11 चैप्टर में आना है तो मैं सारे पेज खोलूंगी? इंडेक्स विल हेल्प मी ना. सो सिमिलरली लेजर में आपकी ग्रुपिंग क्या होती है? ऑफ सिमिलर नेचर आइटम्स होती है. आप अपने रजिस्टर के कुछ गिने चुने पेज उस पर्टिकुलर अकाउंट को दे देते हो, आपके लिए वो आसान हो जाता है. सो दिस इज द ऑब्जेक्ट ऑफ प्रिपेयरिंग लेजर. सेकेंडली लेजर इज बिंग प्रिपेयर टू प्रिपेयर फाइनल अकाउंट, क्योंकि फाइनल अकाउंट बनाने के लिए लेजर की जरूरत पड़नी ही है. मीन्स एंड में बिजनेस का प्रॉफिट और लॉस जानने के लिए भी हमें लेजर की जरूरत है. देखो उसने क्या लिखा, जर्नल एस्टैब्लिशेस द आइडेंटिटी एंड रियल नेचर ऑफ द ट्रांजेक्शन. साथ में लिखा विद द हेल्प ऑफ नरेशन. जब आप जर्नल में कुछ लिख लेते हो ना और साथ में नरेशन लिख देते हो तो नरेशन इज ऑलवेज अ ब्रीफ एक्सप्लेनेशन ऑफ द एंट्री. ठीक है, तो जर्नल एंट्रीज पास करने के पीछे मकसद ये है कि आपको पता चल जाए एंट्री की नेचर क्या है. ठीक, अगर मैं वर्ड लिखती हूँ डेटर अकाउंट डेबिटेड टू सेल, एक नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड का साइंस का बंदा है, उसे क्या पता डेटर क्या होता है? वो तो प्रनाउंस भी गलत करेगा, उसे डेप्टर बोल देगा. ये तो हमें पता है कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स और टीचर्स को कि बी इज साइलेंट एंड वी प्रनाउंस इट एज डेटर. ठीक है, और अगर मैं साथ में नरेशन लिख देती हूँ बींग गुड सोल्ड ऑन क्रेडिट, एवरीबडी कैन गेट ना. क्रेडिट का मतलब तो सबको बताना उधार है, मतलब ये एंट्री काहे की पास की गई है? उधार पे सेल की.
तो जर्नल एक आम बंदे को भी इंफॉर्मेशन देता है, मींस लेमैन की भाषा में भी जर्नल में लिखा जाता है, चाहे वो कॉमर्स बैकग्राउंड का बंदा है, चाहे वो नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड का बंदा है, एवरीबॉडी कैन गेट एन आइडिया, यस दिस इज एन एंट्री बीइंग पास्ड और दिस इज अ रिकॉर्डिंग ऑफ दिस ट्रांजेक्शन, ठीक है। सो दिस इज आवर ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट मींस व्हाई डू वी प्रिपेयर जर्नल, कैन वी स्किप जर्नल, नो, बिकॉज अकाउंटिंग का फर्स्ट स्टेप अगर आइडेंटिफाइंग है तो सेकेंड स्टेप रिकॉर्डिंग है, ठीक है। अगर आपने दो चार दिन भी रिकॉर्ड नहीं किया ना तो बाद में पांचवें छठवें दिन आप भूल जाओगे, कुछ याद रहेंगी एंट्रीज और कुछ आप भूल जाओगे। तो बेटर है कि अपनी मेमोरी को मेंटेन करने के लिए और रिकॉर्ड्स को अपडेट रखने के लिए वी रिकॉर्ड द ट्रांजैक्शंस, दिस इज अ पर्पस, दिस इज ऑब्जेक्ट, वेयर एज लेजर प्रोवाइड्स कंडेंस्ड एंड अपडेटेड इन्फॉर्मेशन एट वन प्लेस। पेज नंबर 7 and 8 इज फॉर रेंट, पेज नंबर 9 and 10 इज फॉर इंटरेस्ट, ठीक है ना। कंडेंस्ड फॉर्म मींस एक ही जगह पे, और कंडेंस का कल मीनिंग क्या बोला था, इवेपोरेशन क्या था, जैसे वॉटर टू वॉटर वेपर्स, और कंडेंस्ड फॉर्म क्या था, वॉटर वेपर्स टू वॉटर। तो इट मींस कि एक जगह के ऊपर कंबाइंड फॉर्म में जब हम लोग क्या करते हैं, डाटा की कलेक्शन करते हैं, उसे हम लोग क्या करते हैं, कहते हैं लेचर। बार बार आपको आइटम्स ढूंढने में टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा, एक सिंगल प्लेस पे क्लासिफाइड फॉर्म में आपको वो इन्फॉर्मेशन आसानी से मिल जाती है विद द हेल्प ऑफ लेचर। रिकॉर्डिंग प्रोसेस बता चुकी हूँ, ये जर्नल में एंट्रीज के लिखने को जर्नलाइजिंग कहते हैं, लेचर में एंट्रीज को लिखने को पोस्टिंग कहते हैं, बस ठीक है। सो दिस इज अ यूज ऑफ टर्मिनोलॉजी। रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजेक्शन इन जर्नल इज नेम्ड एज डैश, रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजेक्शन एंटर्ड इन टू लेचर इज नेम्ड एज डैश पोस्टिंग, बस ये याद रखना आपको। अकाउंट, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एन अकाउंट, आपको सिखाया कि रेंट अकाउंट बनेगा टी शेप में बनेगा, आपको सिखाया परचेसेस अकाउंट बनेगा टी शेप में बनेगा, दो साइड्स होंगी, एक डेबिट साइड होगी एक क्रेडिट साइड होगी, पहला कॉलम डेट का होगा, दूसरा कॉलम पर्टिकुलर्स का होगा, फिर एक नैरो सा कॉलम होगा जर्नल फोलियो का, फिर अमाउंट डेबिट साइड पे भी क्रेडिट साइड पे, ठीक है। तो अकाउंट है क्या, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एन अकाउंट, देखो जी डेफिनेशन, द स्टेटमेंट विच रिकॉर्ड्स द ट्रांजेक्शन एट वन प्लेस relating to a particular subject is named as dash account। एक ऐसी ये statement ही तो है, एक तरह की statement ही है जिसको पढ़ के मेरे को एक particular subject के बारे में information मिलती है, ये statement ही तो है। एक table है तो वो इसको table ना कह के आप इसको tabular representation भी कह सकते हो, it is a tabular representation related to a subject, ठीक है, प्रेजेंटेड इन अ सिस्टमेटाइज्ड ऑर्डर। और यहाँ पे भी जब ट्रांजेक्शन की पोस्टिंग होगी तो डेट वाइज ही करते हैं भाई, ताकि आपकी मेमोरी में से अगर कुछ स्किप भी हो गया है तो इस लेजर अकाउंट को रेफर करके यू कैन जस्ट रिकॉल इट, यू कैन रिट्रीव इट कि व्हाट मे हैपेंड ड्यूरिंग द पास्ट, व्हाट माइट हैव हैपेंड ड्यूरिंग द पास्ट, जो एंट्री मेरे माइंड से निकल गई है लेजर को पढ़ के यू कैन कम टू नो। सो दिस बुक कंटेन्स ऑल द अकाउंट्स इज नोन एज लेजर, एक मोटा सा रजिस्टर जिसमें सारे अकाउंट्स इकट्ठे बनाए जाएंगे उसे लेजर कहेंगे। अकाउंट क्या है, अ स्टेटमेंट बीइंग प्रिपेयर्ड रिलेटेड टू वन सब्जेक्ट, एंड व्हेन दैट ऑल अकाउंट्स आर बीइंग प्रिपेयर्ड इन अ सिंगल बुक वी कॉल दैट सिंगल बुक एज लेजर। जैसे यहाँ पे 12 महीनों की अटेंडेंस का रिकॉर्ड है इन वन रजिस्टर, एंड दैट रजिस्टर आई कॉल अटेंडेंस रजिस्टर। पूरे साल में लिए गए टेस्ट का रिकॉर्ड है एंड वी कॉल दैट रजिस्टर टेस्ट रिकॉर्ड रजिस्टर, ठीक है। हाउ आई प्रपोज माई लेक्चर वीकली, आपको शायद नहीं पता होगा, एवरी टीचर इन आर स्कूल प्रपोज द लेक्चर वीकली लेक्चर, वी प्लान आउट वीकली लेक्चर, मतलब अगले 6 दिनों में हमें क्लासेस में क्या करवाना है, फॉर दैट वी आर मेंटेनिंग आर डायरी विच वी कॉल टीचर्स डायरी, ठीक है। तो डिफरेंट रिकॉर्ड्स के लिए डिफरेंट चीजें और डिफरेंट बुक्स ऑफ अकाउंट्स होती हैं, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, कंबाइंड फॉर्म में लेजर कहते हैं। तो लेजर की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लेजर, देखो क्या लिखा, द बुक विच कंटेन्स ऑल अकाउंट्स इज नोन एज लेजर एंड द प्रोसीजर ऑफ राइटिंग अप द अकाउंट्स इज नोन एज पोस्टिंग। अभी तो ऊपर करवाया, लेजर में जो भी सारी चीजें आप रिकॉर्ड करते हो, जो भी ट्रांजेक्शन टू और बाय से लिखते हो, ऑन डेबिट साइड एवरी आइटम इज बीइंग रिटन विद प्रीफिक्स टू, ऑन क्रेडिट साइड एवरी आइटम इज बीइंग रिटन विद प्रीफिक्स बाय, सो दैट एंट्री इनटू द अकाउंट्स इज नेम्ड एज व्हाट, पोस्टिंग। अगला कुछ नहीं पढ़ना इफ यू आर फेस्ड, क्लासिफिकेशन ऑफ लेजर ये आपको सारा पता है। डेटर्स लेजर में क्या होगा, यू टेल,
डेटर्स लेजर किसके बारे में बताएगी? उन सारे बंदों के नाम बताएगी जिनको मैं उधार पे सामान बेच चुकी हूँ। साथ में डेट ऑफ सेल भी लिखी जाएगी और साथ में ये लिखा जाएगा हमने कितना टाइम उन्हें दिया है, कितनी देर के बाद हमें पेमेंट मिलने वाली है, ताकि मेरी माइंड से कुछ स्किप ना हो। क्या डेटर्स का नाम भूलना मैं अफोर्ड करती हूँ? क्या डेटर्स का नाम भूलना मैं अफोर्ड करती हूँ? बैठे बैठा ही घाटा है भाई। अगर आप भूल गए किसी से पैसे लेना तो बेटर है लिख के रिकॉर्ड कर लो ना, ठीक है? जब आप लिख के रिकॉर्ड करते हो अपने डेटर्स के नाम, उनके टेलीफोन नंबर इवन, ठीक है, यू जस्ट कॉन्टेक्ट विद देम, यू जस्ट सेंड देम रिमाइंडर कितने दिन हो गए हैं आपने पैसे अभी पे नहीं करे, नाउ प्लीज मेक द पेमेंट टू अस, सो दैट रजिस्टर वी कॉल डेटर्स रजिस्टर। व्हाट अबाउट क्रेडिटर्स? अगर आप अपने डेटर्स के नाम याद रखते हो तो आपको अपने सप्लायर्स के नाम भी याद रखने हैं जिनको आपने पेमेंट करनी है। यू शुड नॉट डिले इन मेकिंग द पेमेंट, ज्यादा देरी मत करो, अदरवाइज आपका नेम और फेम मार्केट में बिगड़ जाएगा, लोग आगे से आपको कभी उधार नहीं देंगे अगर आप एक्सक्यूजेस बनाने शुरू कर दो। सो इन ऑर्डर टू मेंटेन द गुड गुडविल इन द मार्केट, वी शुड ऑलवेज मेक द टाइमली पेमेंट टू आवर क्रेडिटर्स। सो फॉर दैट पर्पस वी प्रिपेयर क्रेडिटर्स लेजर टू, जर्नल लेजर और मेन लेजर। इसमें बाकी सारे अकाउंट्स आएंगे, वो एसेट्स के हो सकते हैं, लाइबिलिटीज के हो सकते हैं, कैपिटल हो सकता है, एक्सपेंस हो सकता है, रेवेन्यू हो सकता है, उसे जर्नल लेजर या जनरल, it is not with J, it is general, आम ledger, general, general ledger में debtors और creditors को छोड़ के बाकी जो बचा इसमें आएगा। Do you find any type of advantage of ledger? बिल्कुल ठीक, saves time. Anything else? Helps in the maintenance of final account also. हाँ, easy to understand, okay. To find out the balancing figure at the end of the period, चाहे आप monthly बना रहे हैं, चाहे आप weekly बना रहे हैं, चाहे आप yearly बना रहे हैं, half yearly बना रहे हैं, तो at the end of a particular time period, you can come to know about the closing balance of that particular account. चलो देखो जी क्या लिखा उसने। Advantages देखिए, on the same page 6.5, information regarding the book value of various assets can be ascertained quickly. जब आप asset account बनाओगे तो आपको end में पता चल जाएगा asset का कितना balance है, तो एसेट की बुक वैल्यू आपको पता चल जाएगी जितने पे आपने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में उसे रिकॉर्ड करना है, क्योंकि आप एसेट्स का अलग से अकाउंट बनाते हो, आप डेटर्स का अलग से अकाउंट बनाते हो, आप क्रेडिटर्स का अलग से अकाउंट बनाते हो, तो उनका भी बैलेंस आपको पता चल जाएगा। हाउ मच अमाउंट आर डेटर्स ओ टू अस एंड हाउ मच अमाउंट वी ओ पार्ट क्रेडिटर्स, हमें कितना पैसा लेना है अपने डेटर्स से ओवरऑल, मीन्स हमने कितना का सामान उधार पे बेचा हुआ और कितना पैसा हम लोगों ने अपने क्रेडिटर्स को देना है, मीन्स हमारे सर के ऊपर कितना उधार चढ़ा हुआ है। With the help of this ledger account, you can come to know. Because sometimes human memory is too short, our mind remains preoccupied, और हम कई बातें भूल जाते हैं important. Better है कि उसे लिख के record करें. लिखा हुआ तो कभी भूलेंगे नहीं ना, कभी ना कभी तो उसे देखेंगे और we can recall the things कि हाँ डेट आ गई है पेमेंट करने की, अब मेरे को अपने creditors को पेमेंट करनी है, क्योंकि उसने मेरे को 15 दिन का ही टाइम दिया था, तो at 14th day you come to know कि yes, on the very next day I am supposed to make the payment. So this is the ledger, they are serving the purpose for us. Ledger accounts provide information regarding, yes, purchases का total, sales का total हमें पता चलता है साल में कितना हुआ। Ledger account give details of various expenses और incomes के भी आप ledger बनाते हो। Arithmetical accuracy of accounts book can be checked by preparing trial balance, fifth point छोड़ दो। Ledger helps in preparing profit and loss account बता दिया। Ledger also helps in preparing balance sheet, क्योंकि balance sheet में assets और liabilities लिखे जाते हैं। एसेट्स का कितना टोटल है, फर्नीचर का कितना टोटल है, मशीनरी का कितना टोटल है, लैंड एंड बिल्डिंग का कितना टोटल है, दैट टोटल्स आर ऑलवेज बीइंग एक्सट्रैक्टेड विद द हेल्प ऑफ लेजर। सो लेजर इज क्वाइट हेल्पफुल फॉर द प्रिपरेशन ऑफ ऑल दिस। अगला फॉर्मेट मैंने आपको बता दिया, देखो फॉर्मेट में से कुछ मिसिंग तो नहीं है, पहले फॉर्मेट चेक करो, जो फॉर्मेट उसने बनाया वही मैंने बनाया। देखो जरा, पहला कॉलम उसने क्या बनाया, डेट, दूसरा कॉलम उसने क्या बनाया, पर्टिकुलर्स, एक एक नैरो कॉलम बनाया जेएफ, जर्नल फॉलियो, देन अमाउंट, मैंने भी तो ऐसे ही बनाया। This is my left hand side which is named as debit and on the right hand side same columns are to be repeated. That is what right hand side. Got it? Debit side mein sari items two word ke saath likhi jayengi. Credit side pe sari items by word ke saath likhi jayengi. Ye sara kuch main bata chuki hoon. Alternative performa humne nahi karna. Hume yehi karna hai upar wala. Theek hai? Alternative format ko koi dekhega bhi nahi. Ab poochho hi machu aap. Fifth point chhodna hai. Trial balance wala abhi aapko samajh nahi aana. पेज नंबर 6.7 हम नहीं पढ़ेंगे, बिकॉज दैट इज रिलेटेड टू न्यूमेरिकल्स, कि न्यूमेरिकल्स कैसे सॉल्व करते हैं, उसके स्टेप्स बताए हैं, वो तो हमें आते ही हैं। जर्नल एंट्री अपने माइंड में करो और फिर सोचो
जो अकाउंट बना रहे हो वो एंट्री में डेबिट हुआ है तो उसकी पोस्टिंग डेबिट पे कर दो, अगर वो एंट्री में क्रेडिट हुआ है तो उसकी पोस्टिंग क्रेडिट में कर दो, और नाम उस अकाउंट का नहीं लिखना लेजर में, दूसरे अकाउंट का लिखना है, ऑपोजिट अकाउंट का। ठीक है, सो दिस इज ऑल द स्टेप्स ही इज टॉकिंग अबाउट। और एंड में आके देखना है कौन सी साइड बड़ी है, जो साइड बड़ी है उसका टोटल तो लिखना ही है, शॉर्टर साइड का टोटल भी सेम लिख देना है, शॉर्टर साइड का टोटल करके ग्रेटर साइड के टोटल में से माइनस करना है, वो आपकी बैलेंसिंग फिगर आएगी जिसे बैलेंसिंग कहते हैं। ठीक है जी, बैलेंसिंग वर्ड कहीं पे है नहीं, फॉलोइंग देख लो, फॉलोइंग का मतलब क्या है, फॉल्यू, फॉलोइंग, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फॉल्यू, पेज नंबर है ना, देखो इसने क्या लिखा, फॉल्यू मीन्स पेज, फॉर रेडी रेफरेंसेस, जैसे मैंने बोला कोई पर्सनल डायरी है तो उसके यहाँ पे साइड पे अल्फाबेट्स लिखे हैं। ठीक है, तो आपकी जो वो स्टिक स्लिप्स होती है ना, स्टिक स्लिप्स पता है ना आपको, जो बुक मार्क की तरह रहती है, स्टिक्स पेस्ट हो जाती हैं, तो उसके ऊपर आप अपने अकाउंट का छोटा सा नाम लिख देते हो। कभी आप लोअर क्लासेस में हिस्ट्री सिविक्स और ज्योग्राफी की सेम नोटबुक बनाया करते थे तो ये स्टिक लगाते थे ना, पेपर स्टिक्स जिसे बोलते हैं। ठीक है, यहां तक मेरा ज्योग्राफी का है, इंग्लिश का, ग्रामर और लिटरेचर डिफ्रेंशिएट करने के लिए, टीचर को बताने के लिए आप ऐसे स्लिप्स लगाया करते थे, तो सेम इज हियर, पेज नंबर। ठीक है, स्टार्टिंग में या तो पेज नंबर की स्लिप लगा दीजिए, या जहां पे दूसरा अकाउंट स्टार्ट होता है वहां पे ऐसा कोई स्टिक पेपर लगा दीजिए, स्टिक स्लिप्स लगा दीजिए, सो दैट इज शोइंग द पर्पस और फुलफिलिंग द पर्पस ऑफ शोइंग द पेज नंबर। सो क्या लिखा उसने, फॉल्यूम इज पेज, फॉर रेडी रेफरेंस, रेडी का मतलब बहुत जल्दी जल्दी हमें समझ आ जाए, पेजेस ऑफ ईच अकाउंट बुक आर नंबर, हर अकाउंट बुक को आपने नंबरिंग करी हुई है, आपको पता है कौन से पेज के ऊपर कौन सा लेजर अकाउंट बनाया गया है, तो उसे ढूंढना आपके लिए आसान रहता है। This is what we call following. उसके बाद ये posting of compound entry कुछ नहीं पढ़ना। हाँ, yes. Page number 6.14 पे आइए, यही मैं ढूंढ रही थी, balancing. What is the meaning of balancing? आप बताओ balancing क्या है? मैं बोलती हूँ balancing figure निकालो, let's balance the account. What was it? Difference of greater total and smaller total. ठीक है, देखते हैं, बैलेंसिंग मींस टू फाइंड आउट द डिफरेंस बिटवीन द टू साइड्स, जो साइड बड़ी है उसमें से शॉर्टर साइड का टोटल माइनस कर देना है, डिफरेंस ढूंढने को हम क्या कहते हैं, बैलेंसिंग कहते हैं। दो साइड्स अकाउंट्स की होती हैं, कभी आपकी क्रेडिट साइड बड़ी हो सकती है, कभी आपकी डेबिट साइड बड़ी हो सकती है, मींस कभी आपकी बैलेंसिंग फिगर क्रेडिट साइड पे आ सकती है, कभी आपकी बैलेंसिंग फिगर डेबिट साइड पे आ सकती है, एंड यू नो बैलेंसिंग फिगर इज ऑलवेज बीइंग डिनोटेड बाय बैलेंस कैरिड डाउन सीडी, and opening balance is always denoted by balance BD brought down. ठीक, देखो क्या लिखा आगे, कॉलर की डेफिनेशन देखो, एरिक कॉलर क्या कहता है, the difference between the total debits and total credits of an account or the total of an account containing only debits or credits. एक तो मेरे को समझ आ गई बात, और के बाद मेरे को समझ नहीं आया, एक तो मेरे को समझ आ गया कि दोनों साइड का डिफरेंस ले लो, आगे आगे वाले चार वर्ड क्या है, फॉर एग्जाम्पल सुनो, नहीं, फॉर एग्जाम्पल पूरे एक महीने में रेंट की एक ही एंट्री है, महीने के बाद मैंने रेंट अकाउंट बनाना, एक ही एंट्री करी बस, ये रेंट अकाउंट बना, किस साइड पे पोस्टिंग आएगी, इस साइड पे, फॉर एग्जाम्पल इट इज 20,000, इट्स ओनली डेबिट ना, एक ही एंट्री है ना, या तो कहता अकाउंट में डेबिट साइड पे भी कुछ होगा क्रेडिट साइड पे भी कुछ होगा तो दोनों का डिफरेंस ले लेना, जो अकाउंट में एक ही साइड होगी, अगर एक ही साइड है फिर डिफरेंस थोड़ा ना लेना, जो टोटल है वही तो बैलेंस है, तो सेकेंड वर्ड का मतलब ये है, और के बाद जो लिखा है पढ़ो, और इसे क्या लिख देना, पहले इसे बैलेंस करवाओ, 20,000 डिफरेंस तो लिया ही नहीं, 20 का 20 ही रहा और यही बैलेंसिंग फिगर हुई, बाय बैलेंस कैरी डाउन 20,000। देखो अब और के बाद जो लिखा है वो समझ आता है, और द टोटल ऑफ एन अकाउंट कंटेनिंग ओनली डेबिट्स और क्रेडिट, या तो अकाउंट में सिर्फ डेबिट साइड होगी या सिर्फ क्रेडिट साइड होगी, तो उनके टोटल ले लेना फिर डिफरेंस थोड़ा लेना है, तो कॉलर ने बहुत अच्छे ढंग से डिफाइन किया है बैलेंसिंग को, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ बैलेंसिंग, डिफरेंस ऑफ टोटल ऑफ डेबिट्स एंड क्रेडिट और टोटल ऑफ
habits or कृत. उस केस में एक साइड पे कुछ है, दूसरी साइड पे कुछ भी नहीं है, तो फिर डिफरेंस तो ले ही नहीं सकते, फिर टोटल को ही बैलेंसिंग बोले. जो एक साइड का टोटल है वही दूसरी साइड का टोटल हो जाएगा, एंड दैट इज व्हाट वी कॉल बैलेंसिंग, और वही बैलेंसिंग फिगर आई. ठीक है, तीनों चीजें सेम. हाँ बस जी, सेकेंड लास्ट लाइन देखो. द डिफरेंस बिटवीन द टोटल ऑफ डेबिट साइड एंड क्रेडिट साइड इन एन अकाउंट इज कॉल्ड बैलेंस, आई कॉल इट बैलेंसिंग फिगर. ठीक है, दोनों साइड के डिफरेंस को हम क्या कहते हैं? बैलेंस कहते हैं. अगले तीनों पॉइंट पढ़ो, आपको समझ आते हैं? जितना मैंने न्यूमेरिकल में समझाया, क्या तीनों पॉइंट्स आपको समझ आते हैं? रीड ऑल द थ्री पॉइंट्स. कहता यू मे फेस व्हाइल बैलेंसिंग द थ्री सिचुएशंस, फॉलोइंग थ्री सिचुएशंस. आर यू गेटिंग इट?